चलते समय घुटने से क्लिक क्लिक कट कट ऐसी आवाज आती है, तो ये क्या घुटने का म्यूजिक है या कोई वार्निंग? सबसे पहली बात, हमारे घुटने के जोड़ के अंदर एक साइनोवियल फ्लूइड होता है और हम जब भी कोई मूवमेंट करते हैं तो वहाँ प्रेशर चेंजेस होते हैं, उसकी वजह से बबल बनते हैं और इसको कैविटेशन बोलते हैं। इसकी वजह से या किसी लिगामेंट या टेंडन के स्नैपिंग की वजह से या पटेला के मूवमेंट से ये आवाज़ आ सकती है। लेकिन ये याद रखें कि अगर ये आवाज़ बिना किसी दर्द, बिना किसी सूजन और जकड़न के आ रही है तो हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये नॉर्मल या फिजियोलॉजिकल हो सकता है। तो चिंता कब करें? अगर ये आवाज़ किसी दर्द, सूजन, जकड़न या हमारे चलने की डिफिकल्टी के साथ है तो ये आपका मेनिस्कस का टियर या कार्टिलेज वियर या अर्ली आर्थराइटिस हो सकता है। गोल्डन रूल, ओनली साउंड, नो पेन, नो टेंशन। साउंड प्लस पेन, डोंट इग्नोर इट। और अगर हम उसको सही टाइम पर ट्रीट करें तो हम एक्सरसाइजेज और वेट मैनेजमेंट जैसे आसान तरीकों से इस तकलीफ की दर को कम कर सकते हैं और राहत पा सकते हैं।